जनाब अली ये देखें पानी पानी मस्जिद वाली सभी। ये है शारजा ग्राउंड वाली मस्जिद, जामा मस्जिद चौधरी ज़मान। ये सामने वाला रोड है, ठीक है। यहाँ भी बहुत ज़्यादा पानी है, ये मस्जिद से आगे तक पानी गया हुआ है। और इस साइड पे भी पानी ही पानी है सारा, हर तरफ। बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ लगी हुई है, बस अल्लाह पाक रहम करे। यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा पानी है और उसके साथ साथ वाली गली में भी पानी बहुत ज़्यादा है।